पेड़ की डाल पर एक तोता बैठा है। वो ऊँग रहा है और उड़ने या दाना खोजने की कोशिश भी नहीं करता। पेड़ के नीचे जमीन पर एक चींटी दाना उठा रही है। वो लगातार दाने इकट्ठे कर अपने घर में रख रही है। तोता उसे देखकर हंसता है और कहता है, इतनी मेहनत क्यों? पेड़ पर दाने बहुत हैं। सर्दियां आती है, पेड़ों पर दाने खत्म होने लगते हैं। तोता भूखा और परेशान होकर इधर उधर उड़ता है। तोता चींटी के घर पहुंचता है। वह हाथ जोड़कर कहता है, मुझे खाने को दाने दे दो। चींटी जवाब देती है, मैंने मेहनत की, इसलिए मेरा घर भरा है। तुमने आलस किया, अब परिणाम भुगतो। तोता उदास और पछताया हुआ दिखता है। वो मन ही मन सोचता है, अब कभी आलसी नहीं बनूंगा, मेहनत करूंगा।